है ये इसकी माँ है जी, ये इसकी पट है, पट चेक कर ले, माँ की देख ले स्ट्रक्चर वाइज, पट भी बहुत नायाब है। हाँ जी, डॉक्टर साहब जानवर के डॉक्टर ही है। अच्छा जी, हाँ जी, तो खुद माल में यानी कि अपन दवाइया आप देंगे ने भाई, अस पुनी मंजूर होनी रल के डॉक्टर साहब नहीं रखा करता, डॉक्टर कहता डॉक्टर रखे। डॉक्टर साहब कोई बीमारी वास्ते तुहानू को फोन करे तो तुम उन्होंने नंबर दे सकते जी? बिल्कुल जी, दसो जरा नंबर तुहाडा की है? 0346 68 75 442 जैस पे है 0346 74 68 672 672 जानवरों का यानी कि पूरे जानवर पूरे ए आई के हवाले ट्रीटमेंट के हवाले छोटे व्डे सब जाना। अच्छा जे तुहाडी असी यानी कि कोई फार्मिंग वाले तुहानू कोई ड्यूटी लाउन भी सानू जा सकते जिथे भी? बिल्कुल चल जाएंगे जी, कोई परेशानी नहीं, कर देंगे जा जो ट्रीटमेंट जो मेडिसिन हुई। बिल्कुल डॉक्टर साहब तुम्हारा नाम की है? मोहम्मद वसीम असगर। वसीम असगर, एड्रेस तुम्हारा की है? चक नंबर 55 तहसील वदिला साहिब। कोई दोस्तों दस भी दो वैक्सीन दे हवाले ना भी जरा दसो ना मेरे के आजकल केड़ी वैक्सीन आ हुन पीपीआर आ रही है, सीसीपी आ रही है जानवर दी जी जी, आ जानवर दे मुंह ते दाने बन रहे ने वगैरह एदे वास्ते आ रही है। इंट्रोटॉक्समिया सीजन गुजरता पे ओदी होनी चाहिए जी, मोग वगैरह लग जाती जानवर नु। ਇਹ ਚਾਰ ਵੈਕਸੀਨਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੂੰ ਜਾਨਵਰ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰੱਖਦੀਆਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਤੋਂ 4 ਦਫ਼ਾ ਪੇਟ ਦੇ ਕੀੜਿਆਂ ਦਵਾਈ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਹਰ 3-4 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ। ਕੋਈ ਵੀ ਡਿਵਰਮਿੰਗ ਹੋਵੇ ਜਾਨਵਰ ਦੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਚਿਚੜਾਂ ਵਾਸਤੇ ਵੈਕਸੀਨ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਆਉਂਦੇ ਉਹ ਲਗਾਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਖੁਰਾਕ ਹੋਰ ਹੈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ। ਵੈਕਸੀਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਜਾਨਵਰ? ਵੈਕਸੀਨ ਇੱਕ ਜਾਨਵਰ ਤਕਰੀਬਨ ਚਿਚੜਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਜੀ 2-3 ਦਫ਼ਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਵੈਕਸੀਨ ਆ ਬਿਮਾਰੀ ਦੀ ਮੂੰਹ ਆ ਗਈ, ਮੂੰਹ ਖੁਰ ਆ ਗਈ, FMD ਦੀ ਆ ਗਈ, CCPR ਆ ਗਈ, ਇੰਟੋਟਾਕਸਮੀਆ ਆ ਗਈ, PPR ਆ ਗਈ, ਇਹ ਵੈਕਸੀਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਛੋਟੇ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਬੱਕਰੀਆਂ ਨੂੰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਗੋਟ ਜਾਨਵਰ। ਕੁਝ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਕਿ ਵੈਕਸੀਨ ਕਰਵਾਉਣੀ ਹਰ ਕਰਵਾਉਣ ਦੋ ਆਪਣੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀ? ਹਾਂਜੀ, ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਵੈਕਸੀਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜੀ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰਹਿੰਦਾ ਜਾਨਵਰ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਜਾਨਵਰ ਵਬਾਹ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰਹਿੰਦਾ, ਜਰਾਸੀਮ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰਹਿੰਦਾ। ਇਹ ਆਲਰੇਡੀ ਸਾਲ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਆ ਆਪਣੇ ਮੌਸਮ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, PPR CCP ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਆਪਣੇ ਸਰਦੀਆਂ 'ਚ ਨਮੂਨੀਏ ਦੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਜਾਨਵਰ ਨਮੂਨੀਆ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜੀ, ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਡਾਊਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਾਨਵਰ ਮਰ ਗਿਆ ਉਹ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰੱਖਦਾ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ, ਵੈਕਸੀਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰੱਖਦੀ ਜਾਨਵਰ। ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਆਪਣੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਲੈ ਜੀ ਮਸ਼ਵਰੇ ਤੌਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਦੇ ਸਕਦੇ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਚੈਨਲ ਬਣਾ ਲਓ? ਹਾਂ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਵਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮਸ਼ਵਰੇ ਤੌਰ ਜਾਂ ਵੈਸੇ ਡਾਕਟਰੀ ਤੌਰ ਜਦੋਂ ਕਹੋ ਅਸ਼ਰ ਭਾਈ ਤਾਬਿਆਦਾਰ ਜਦੋਂ ਕਹੋ ਗਿਆ ਤਾਬਿਆਦਾਰ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕੋਈ ਫਾਰਮ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਕਿਸੇ ਜਾਂ ਦੀ ਵੈਸੇ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਪੁੱਛਣੀ ਤਾਬਿਆਦਾਰ ਜਨਾਬ। ਠੀਕ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ, ਇਹ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਨੰਬਰ ਦਿਓ। 0346 68 75 442 ਟੈਲੀਨਾਰ ਪੇ, ਜੈਸ ਪੇ 0346 74 68 672। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਾਲ ਸ਼ੋਅ ਕਰ ਰਹੇ ਆ? ਸ਼ੌਕ ਥਾ ਮੇਰਾ ਜੀ ਪਹਿਲੇ, ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਛੋੜ ਦਿਆ ਜੀ। ਆਹ ਮੇਰੇ ਬੜੇ ਭਾਈ ਹੈ ਹਾਜੀ ਅਸਨ ਸਾਹਿਬ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਆ ਹੋਇਆ ਜੇ ਸ਼ੌਕ ਤੇ ਅੱਛੀ ਬਰੀਰ ਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਇਨਕੀ ਘਰ ਕੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਆਪ ਨੇ ਦੇਖ ਵੀ ਲਈ ਹੈ ਜੀ ਸਾਰੀ? ਹਾਂਜੀ, ਕਿਤਨੇ ਸਾਲ ਆਪ ਕੀਤੇ? ਮੈਂ ਤਕਰੀਬਨ 3 ਸਾਲ ਕੀਆ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ, 3 ਸਾਲ ਕੇ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ, ਮੈਂ ਸਭ ਜਾਨਵਰ ਸੇਲ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜੀ। ਮੇਰੇ ਜੋ ਜਾਨਵਰ ਥੇ ਉਨਮੇ ਸੇ ਕੁਛ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਜਾਨਵਰ, ਇਸਮੇ ਹੈ ਜਾਨਵਰ, ਕੁਛ ਨੇ ਬਾਹਰ ਸੇ ਪਰਚੇਜ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਬਰੀਡ ਤਿਆਰ ਕੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਕੁਛ ਸੇਲ ਵੀ ਕੀਏ ਹੈ, ਸਾਥ ਵੀ ਹੈ, ਬੱਚੇ ਵੀ ਹੈ, ਬੜੀਆਂ ਵੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਜਾਨਵਰ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਕੋਈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮਹਿਸੂਸ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਪ੍ਰਾਫਿਟ ਹੋਈ? ਮੁਝੇ ਤਾਂ ਪ੍ਰਾਫਿਟ ਬਹੁਤ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਜਾਨੋ ਕੋ ਜਾਨੋ ਸੇ ਮਕਾਨ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਪਲਾਟ ਲਿਆ, ਪਲਾ ਲੈ ਕੇ ਮਕਾਨ ਬਣਾਏ, ਔਰ ਵੀ ਬੱਚੋਂ ਕੇ ਖਰਚੇ ਕੀਏ, ਬੜਾ ਮੇਰਾ ਬੜੇ ਭਾਈ ਕਾ ਬੇਟਾ ਉਸਕੋ ਮੈਨੇ ਪੜਾਇਆ ਹੈ ਇਨ ਜਾਨੋ ਕੇ ਹਵਾਲੇ ਸੀ, BSc ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਕੀਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਸਨੇ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਉਹ ਬਹਿਰੀਨ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਬਹਿਰੀਨ ਸੇ ਉਹ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੀਜ਼ਾ ਆ ਗਿਆ, ਉਧਰ ਜਾਏਗਾ। ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਾਫਿਟੇਬਲ ਕੰਮ ਹੈ, ਸੁਨਤ ਵੀ ਆ, ਮਹਿਬੂਬ ਕੀ ਰੱਖਣਾ ਜਾਨਵਰ ਕੋ, ਪ੍ਰੋਫਿਟੇਬਲ ਵੀ ਕੰਮ ਵੀ ਹੈ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਫਾਰਮਿੰਗ ਤੇ ਫੇਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਜੀ, ਕੁਛ 6 ਮਾਹ ਸਾਲ ਦਾ ਗੈਪ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੁਬਾਰਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਾਰਮਿੰਗ ਕਰਨ ਦਾ। ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਡੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਮਾਨੇ ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਫਾਰਮਿੰਗ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬੱਕਰੀਆਂ 'ਚ ਕਿਸ ਨਸਲ ਦੀ ਹੋ ਰਹੀ? ਬੀਤਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜੀ, ਬੀਤਲ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਮਿਲਕਿੰਗ ਦੇ ਹਵਾਲੇ 'ਚ ਵੀ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਸਕਾ ਨਾਰ ਆ ਜਾਏ ਉਹ ਕੁਰਬਾਨੀ ਪੇ ਸੇਲ ਹੋਣ ਕੇ ਲਈ ਵੀ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਵੈਸੇ ਵੀ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਹਵਾਲਾਂ 'ਚ ਅੱਛੀ ਬਰੀਡ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਹਮਾਰੇ ਮੌਸਮ ਕੋ ਵੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਗਰਮੀ ਸਰਦੀ ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਇਨਕੇ ਮੈਂ ਕੂਵੇ ਮੁਦਾਫਤ ਹੈ ਇਨਕੋ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਨੇ ਕੀ। आपके लिहाज से ये
पंजाब में तो कर जाती है ना अफोर्ड जानवर मौसम, बाकी दूसरे बाकी जो जानवर है जैसा राजन भी वो हमारे इलाके में नहीं करते। हाँ जी, हाँ ये जो बीतल है ये जहाँ भी इसको करेंगे ये फोर्ड करेगी, गर्मी सर्दी दोनों फोर्ड करेगी। जहाँ पंजाब में कर लें, पंजाब के अलावा किसी और सूबे में कर लें, ये हर जगह ये फैक्ट है। अच्छा जी, तो ये शौक थोड़े तो हाजी साहब मिल गया। हाँ जी, ये जी मेरे बड़े भाई ने जी, हाँ जी इन्होंने शौक किया जी, हाँ जी अच्छी ब्रीड बनाई जी, तैयार की जी इन्होंने जी जी। हाँ जी, तो डॉक्टर रफ साहब चलो ठीक हो गया। अब जी और कोई बीमारी के हवाले ना सवाल? डॉक्टर साहब तू जो उन्होंने नंबर लै लिया, नाम लै लिया, एड्रैस लै लिया, सब कुछ लै लिया। हाँ साहब, कोई थोड़ा थोड़ा यार असं अपने चैनल तक तकरीबन ना एक हफ्ते बाद अज साहब की यानी डॉक्टर साहब की असं बिल्कुल तू वीडियो लियावा करा। बाकी जो बीमारियों के इलामत तो ये भी डॉक्टर ने होर भी माशाला की फार्म इन्हों साडे फार्म का भी यही हूँ असं अज तो बाद ला लेना वा, साडे भी आ के साडा जानवर देखभाल करना जो यानी कि होंगी है। सियाने कहने भी घरों अगर तोड़ता खर्चा तो करता जी जी, वो सारा कोई डरना ही करा करा इंशाल्लाह। अभी अठा नौवे दिन के एक वीडियो डॉक्टर साहब की लाजमी लियावा करा। जो वीडियो ना आएगी और डॉक्टर साहब का नंबर लगा और मशवरे तौर इन्होंने बीमारी तौर ने तुम बंद मशवरा लैन करेंगे दसन करेंगे जी। जो इलामत आ जो असं लोग जो पिंड शहर में नवे फार्मिंग वाले नमूनिया आना सारा वो डॉक्टर साहब तुम मशवरे दसने। डॉक्टर साहब एक नॉर्मल बुखार का इलाज की करते होने आप? टेम्परेचर वास्ते जानवर 102 नॉर्मल टेम्परेचर है गोट का जी। अगर इससे ऊपर होगा इसको एंटी पैराटिक देंगे, क्यूरोजेक्ट वगैरह आ गया, डिक्रोन दे देते हैं, फ्यू नेल आ जाता है और उसके साथ एंटीबायोटिक है, जेंडाफार है, अमोक्सिसिलिन में आ जाता है, BPSL आ जाता है और काफ़ी एंटीबायोटिक हैं जो जानवर के सेहत के मुताबिक देख के सूरत हाल कि इसको कौन सा इंजेक्शन इफेक्ट रहेगा क्या रहेगा वो इसके साथ देना पड़ता है। असं अपने यूट्यूब पर हूँ इंशाल्लाह आइंदा आज तो बाद डॉक्टर का इंशाल्लाह मशवरा तुम दसा करा। अगर सा यूट्यूब सिर्फ फार्मिंग से ब्रीडिंग से असं इन्होंने बिल्कुल ध्यान होना जो भी तुम कवो करो इंशाल्लाह भी इन्ने दिन पर टाइम लेना करा इंशाल्लाह 8-10 दिनों बाद 15 दिन बाद डॉक्टर साहब को आवा करा बाहों में करा ना लोगों मशवरे यानी कि महीने के 4 वीडियो ने डॉक्टर साहब अपना यूट्यूब चलावे जो लोगों को फायदा साढ़े चैनल से बहुत ज़्यादा सवाल आ रहा है या तुम्हें अंदाजा है जी जान बकरी है जी 2 महीने की गबन हो जाए उनका कुछ माड़ा मोटा कैवे जाहिर हो जाता है कि गबन है? वो अल्ट्रासाउंड होता है, अल्ट्रासाउंड अल्ट्रासाउंड मशीनें हैं उनके साथ क्लियर हो जाता है। अच्छा, क्लियर हो जाता है। तो अबू जी अपने लिहाज ना कोई देसी तरीके ने कुछ होता है? हाँ जी, देसी तरीके ने होता वा बकरी अज क्रास कराई जा। हाँ जी, अज क्रास कराई जा 5-6 दिन बाद वो चिट्टा जा पीक रेशा सुटेगी। अच्छा जी, महसूस होता भी ये ना गब का यानी कि रहम का मुँह यानी कि बंद होने के तरीके होते हैं। आस्ता आस्ता ना महीने के सूह सुकनी शुरू हो जाएगी जी। जो सुक गई तो समझ लो भी गबन, जो माड़ी ढिली है तो फंडा रहा। जो बकरी तारा करेगी पानी रंगी पानी भर गई फिर समझो घंटे की गबन मिलेगी। अच्छा जी, हाँ जी बाद असी तो ऐसे कर ली वा सून जो हथ मारी वा उनके तार जी नज़र आ जाती है, पेशाब करते हैं जमें लकूरिए तरीके वो चेक करके दस दी नहीं है वेली आ। हाँ जी, तो 1.5 महीने 20 दिन बाद तो वैसे जरा कारीगर बकरी वाला उन्होंने पता लग जाता वा, तो जेडे दूसरे ने रेबड़ा वाले इन्होंने आम छेड़ू बंदा ना 1.5-2 महीने बाद दसन लग पैंदा। डॉक्टर साहब जिहड़े ने इह पढ़े लिखे ने इन्हां फिर अल्ट्रासाउंड दा हिसाब हुंदा साडा कन्फर्म फार्म हुंदा। डॉक्टर साहब तुसीं फार्मिंग कीती 3 साल, तो फार्मिंग दोस्तों नूं छोटा जिहा पैगाम दे दो कि नहीं ड्यूटी करके आए ने ओह फार्मिंग कीती जिहड़ी आप अपनी। हाँ जी, तो दोस्तों नूं पैगाम कर दो कि जानवर कितने तो स्टार्ट करन, ये नहीं शुरू तो जानवर इकट्ठा 100 कोई दोस्त नहीं भाई। जानवर कोई भी चीज़ है वो छोटे पैमाने से ज्यादा हो सकता है, ज्यादा से ज्यादा होना बहुत मुश्किल है जी जी। कम कम छोटे पैमाने से 5-10 जानवर लें जी, उनको एक साल रखें, वो ब्रीड होगी 1 साल 6 माह बाद वो क्लेविंग होगी बच्चे देंगी, फिर 6 माह बाद ऐसा था फिर उसके साथ साथ बाहर से भी लेते रहें और अपने जानवर साथ रहते रहेंगे। 2-3 साल का जो पीरियड है 2-3 साल इंसान सब्र कर ले, 3 साल के बाद जब ये जानवर 10 से 50-60 हो गए बिछा के एक माँ बाप सेल करके घर बैठ के खा लिया करें, ये ऐसा ऐसा इनकी बढ़ोतरी होती जाएगी। ज्यादा बकरे का काम बंदे करन के बकरी दे भी करना? गोट गोट बकरी दा फीमेल दा, फीमेल दा करेंगे मेल आ जाएगा, मेल का भी साथ हो जाएगा, दोनों फिर इकट्ठे होते रहे ब्लड लाइन के पैमाने पर करें। चलें जी वीडियो एंड करते हैं, एक मिनट साथ हो जाए।